तो दोस्तों मैं आज आपको साउंड इफ़ेक्ट देने वाला हूँ, वो भी 10 नहीं 20 नहीं पूरे 25 साउंड इफ़ेक्ट देने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहना। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक होंगी, उस लिंक पे क्लिक करने के बाद आप एक वेबसाइट पे पहुँच जाओगे। वहाँ से ऊपर में डाउनलोड का ऑप्शन रहेगा, तो वहाँ से डाउनलोड कर लेना, तो आपको पूरे साउंड इफ़ेक्ट मिल जाएंगे। तो मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।